यह T2X मॉडल जिसका मैं कल होल्डर चेंज किया था, कल 7 तारीख, और आज 8 तारीख को लेकर आया है कंप्लेन कि भैया लाइनिंग आ गया। तो यहाँ से तो हमने चेक करके सब कुछ दे दिया था, सही था, सही वर्क कर रहा था। अब कस्टमर को क्या चुल मचा रहता है, क्या दिक्कत रहता है कि कुछ न कुछ समस्या का समाधान लेकर के आ जाता है। अब बताइए, कस्टमर कह रहा है कि दूसरा लगा के दीजिए। अरे भाई, तो दूसरा हम कहाँ से दे लगा के? इसको लाइनिंग आ गई, बिना चपे हुए लाइनिंग आता नहीं है।